हेलो एवरीवन, वेलकम टू बैक बेंचर्स यूट्यूब चैनल। सो गाइज़, यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ मैं आपके साथ में एयरफोर्स वाई ग्रुप का स्टडी प्लान। ठीक है गाइज़, तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। अगर आपको अच्छी लगती है तभी इस स्ट्रेटजी को फॉलो करिएगा, जैसा कि मैं हर वीडियो में बोलता हूँ। क्योंकि स्ट्रेटजी अगर आपके हिसाब की नहीं है तो उसे ज़बरदस्ती इम्प्लीमेंट करने से कोई फ़ायदा आपको नहीं होगा। तो अगर आप पहली दफ़ा एग्ज़ाम दे रहे हैं तब भी आप एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं। और अगर अब से पहले भी आपने एग्ज़ाम दिया है और एग्ज़ाम क्रैक नहीं कर पाए तो भी आप कर लेंगे। क्योंकि एग्ज़ाम सिर्फ दो ही वजह से आप सफल नहीं हो पाते। या तो आप पढ़ाई नहीं करते हो, ठीक है। तो अगर आप पढ़ाई नहीं करते हो तो फिर तो सिलेक्शन नहीं होगा बिल्कुल भी। आप चाहे कितनी वीडियोस देख लीजिए या कितना ही कुछ कर लीजिए, जब तक आप स्वयं से नहीं पढ़ेंगे तब तक सफलता की गारंटी कोई भी नहीं ले सकता। अब बात कर लेते हैं जो पढ़ते तो हैं लेकिन पास नहीं हो पाते। उनके दो रीज़न होते हैं। जो वो पढ़ते हैं वो ऐसी चीज़ पढ़ लेते हैं जो पेपर में आता ही नहीं है, ठीक है। जैसे कि टॉपिक्स जो होते हैं सिर्फ सेलेक्टेड टॉपिक्स ही आपको पढ़ने होते हैं, और वही मैंने लिए हैं। इंग्लिश के भी 10 से 12 टॉपिक हैं, और रागा को जो है 4 सेक्शन में मैंने डिवाइड कर दिया है, उनके भी 10-10, 12-12 टॉपिक हैं। तो यानी कि देखा जाए अगर आप हर सब्जेक्ट को टाइम देते हो तो 10-12 टॉपिक ही आपके 20 दिन के अंदर आसानी से ख़त्म हो जाएंगे। उसके बाद में आपको सिर्फ़ और सिर्फ प्रैक्टिस करनी है। इन टॉपिक्स को जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इंक्रीज़ करना है, एकदम दिमाग में सेट कर लेना है हर टॉपिक को, ठीक है, अच्छे से, जितने भी रूल्स हैं सभी को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस स्ट्रेटेजी को। तो एयरफोर्स वाई ग्रुप के लिए है हमारा टारगेट होगा 40+ मार्क्स का। 40 से ज़्यादा अभी तक जो है एयरफोर्स वाई ग्रुप का फाइनल कट ऑफ नहीं गया है, तो इसलिए हम अपना सेफ स्कोर मान के चलेंगे 40+। 40+ में देखिए मिनिमम 40 आपके आ ही जाएंगे अगर आप स्ट्रैटेजी को फॉलो करते हो। बाकी उससे आगे जो मार्क्स इंक्रीज़ होंगे वो सभी आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप कैसे ट्रीट करते हैं, आप कैसे अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाते हैं, और कितना टाइम आप अपनी स्टडी को देते हैं, और कैसे आप क्वेश्चंस को टैकल करते हैं, ये सभी डिपेंड करता है। तो वाई ग्रुप के लिए इंग्लिश और रागा। इंग्लिश 20 मार्क्स का आता है, रागा 30 मार्क्स का आता है। इंग्लिश में हमारा स्कोर रहेगा, जो हम कोशिश करेंगे 15+ हो जाए, चाहे कैसे भी हो जाए। अब 15+ करने के दो तरीके हैं। या तो आप सारा वोकैब पढ़ो 6 से 7 नंबर का, और उसके बाद में रूल्स आपके चाहे कम भी हों, और पैसेज ये आपका अच्छा होना चाहिए, ठीक है। मतलब इंग्लिश को आप दो ही तरीके से टैकल कर सकते हैं। सबसे पहले इंग्लिश को लेके चलूँगा मैं, उसके बाद रागा का बताऊँगा। तो इंग्लिश को आप दो ही तरीके से टैकल कर सकते हैं। या तो आपका वोकैब स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, ठीक है। अगर आपका वोकैब स्ट्रॉन्ग है और रूल्स यानी जो ग्रामर होता है वो थोड़ा वीक भी है, तो आपको वोकैब में सारा 6 से 7 नंबर का वोकैब आता है वो आपको 100% कवर करना पड़ेगा। रूल्स जो आते हैं वो 9-10 नंबर के आते हैं, बाकी का आता है पैसेज। तो पैसेज और ये वोकैब आपको करना पड़ेगा 100%, फिर रूल्स में से जो है आपके नंबर आ जाएंगे। लेकिन अगर मैं बात करूं, अगर आपका रूल्स अच्छा है, वोकैब आपका अच्छा नहीं है, तो फिर आपको रूल्स के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। मतलब जो भी आपका स्ट्रॉन्ग जोन है, चाहे तो ग्रामर के रूल्स हो या फिर आपका वोकेबलरी हो, इनमें से जो भी आपका स्ट्रॉन्ग है उसमें आपको 100% अपना लाना पड़ेगा, तभी आप इंग्लिश को अच्छे से टैकल कर पाएंगे। तो मान लो अगर आपके रूल्स अच्छे हैं तो रूल्स आते हैं 9-10 नंबर के। 9-10 में से अगर आप 8 भी ले आते हो तो बहुत है। पैसे 4 नंबर का आता है, अगर आप 2 भी सही कर देते हो और वोकेबलरी फिर आप 5 भी ले आते हो तो यहाँ पे आपका 15 नंबर का स्कोर हो जाता है। कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है 15 नंबर करना, बस आपको रेगुलरिटी चाहिए। मैं जो भी मटेरियल बताऊंगा आप अगर वहाँ से पढ़ेंगे तो 15+ नंबर ज़रूर आएंगे आपके इंग्लिश में, ठीक है। तो ग्रामर के रूल्स की अगर मैं बात करूँ तो रूल्स के लिए आपको कुछ भी दिक्कत नहीं होती है, ये आप कहीं से भी पढ़ सकते हैं ग्रामर के रूल्स। वैसे मैं जो सजेस्ट आपको करूँगा, एक बुक है ए मिरर ऑफ कॉमन एरर, ये अशोक कुमार की बुक है। आप इसे अगर बाई कर सकते हैं तो आप इसे बाई कर लीजिएगा। अब मैं वोकैब की बात करूँगा सबसे पहले। देखिए वोकैब का आपका जो है डिफरेंट होता है। अगर आपकी इजी लेवल की वोकैब आ रही है एग्ज़ाम के अंदर
तो फिर कहाँ से आ सकती है, या तो एसके से या अरिहंत से। लेकिन उसे अगर हार्ड लेवल की देनी है, हार्ड लेवल भी नहीं कहूँगा, मीडियम लेवल, ठीक है, अगर उसे ऐसी वोकैब देनी है तो फिर वो लूसेंट की बुक से देगा। अगर इजी वोकैब्स उसे रखने हैं तो एसके की बुक से देगा। तो ये सब एग्जामिनर के ऊपर निर्भर होता है जो आपका क्वेश्चन पेपर सेट करते हैं। लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं, जो ज़्यादातर वोकेबलरी फंसते हैं वो एसके से फंसते हैं, ठीक है, एसके की जो वोकैब होती है वहाँ से। लेकिन अगर आपको 100% वोकैब चाहिए कि वहाँ से बाहर आए ही ना, तो फिर आप लूसेंट को पढ़ लेना, ठीक है। लूसेंट से बाहर आपका एक भी वोकैब नहीं जाएगा। एसके के अंदर अगर मैं बात करूं, मैं उसकी बात कर रहा हूं जो कंबाइंड बुक आती है एक, वहाँ पे 200 से 250 आपको टोटल मिलेंगे। अरिहंत के अंदर भी उतने ही मिलेंगे, लेकिन लूसेंट के अंदर थोड़े से ज़्यादा होते हैं। अब ग्रामर के रूल्स की मैं बात कर लेता हूँ। ग्रामर के रूल्स जो हैं 10 नंबर के आते हैं। करने का बहुत ही आसान तरीका है, कुछ नहीं करना। एक चैप्टर लिया, 10 से 12 चैप्टर हैं इंग्लिश के, ठीक है, ए मिरर ऑफ कॉमन एरर के अंदर। पहला चैप्टर लिया, पढ़ लिया, जैसे सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट है, उसे 2-3 बार पढ़ लो। पढ़ने के बाद में आपको क्या करना है, एरर करने हैं उसके, ठीक है, उसके एरर करने हैं। या तो आप इसे फॉलो कर लो, ठीक है, पहले टॉपिक पढ़ा और फिर उसके एरर करे 40-50, या फिर आप डेली 40 से 50 मिससेलेनियस एरर करो, ठीक है। मिससेलेनियस मतलब उसमें वर्ब के भी एरर होंगे, उसमें आपके नाउन के भी होंगे, प्रोनाउन के भी होंगे, और जो भी रूल्स के अंदर आते हैं वो सब आप नोट डाउन करते चलो और उन्हें पढ़ते चलो। यहाँ से भी आपके रूल्स तैयार हो जाएंगे। तो रूल्स करना इतना कोई ज़्यादा बड़ी बात है नहीं। पैसेज के लिए अगर मैं बात करूँ तो उस प्रैक्टिस सेल के अंदर जो है पैसेज आप सॉल्व करते रहना, और वहीं से आपको जो है अंदाज़ा हो जाएगा कि कैसे पैसेज वहाँ पे आते हैं। अब रागा के अंदर अगर मैं बात करूँ तो रीजनिंग, जीएस और मैथमेटिक्स, ठीक है, रीजनिंग, मैथमेटिक्स और जीएस के अंदर करंट अफेयर्स के भी क्वेश्चन आते हैं और जीके के भी क्वेश्चन आते हैं। टोटल आपका 25 मार्क्स हमारा टारगेट रहेगा। वैसे तो 30 नंबर का आता है, 25 मिनिमम आ जाएंगे, बाकी आपके प्रिपरेशन के ऊपर डिपेंड करता है। तो इसके अंदर बताने का कुछ भी नहीं है, बस आप इन टॉपिक्स को नोट कर लेना। यहाँ से जो है पिछली 2-3 बार से ज़्यादा क्वेश्चन आए हैं। ये ऐसे नहीं कि मैंने बस ऐसे ही लिख दिया, ये मैंने पिछले 2-3 बार के रिव्यू देखे हैं यूट्यूब के ऊपर, और उसके बाद में मैंने देखा क्वेश्चन कहाँ से पूछे जा रहे थे और वो टॉपिक्स मैंने यहाँ पे इंक्लूड कर दिए। जैसे मैथ्स के अंदर परसेंटेज, प्रॉफिट लॉस, एवरेज, सिंपल कंपाउंड इंटरेस्ट, ट्रिग्नोमेट्री, ज्योमेट्री, एलसीएम, एचसीएफ, रेशियो प्रोपोर्शन, 2D 3D, टाइम स्पीड डिस्टेंस और टाइम एंड वर्क, ठीक है, ये सब जो है मैंने इंक्लूड करे हैं। आपको दिखने में लग रहा होगा कि मैंने सारे टॉपिक जो है इंक्लूड कर लिए, लेकिन जब आप सिलेबस देखोगे तो उसमें आपको कई सारे टॉपिक ऐसे मिलेंगे जो मैंने यहाँ पे डिस्कस नहीं करे हैं। ऐसे रीजनिंग के अंदर वेन आरेख से एक क्वेश्चन आता है, नंबर सीरीज से आता है, एनालॉजी से 2 से 3 क्वेश्चन आते हैं, ऑड वन आउट से भी एक क्वेश्चन आता है, क्लॉक कैलेंडर से कभी आ जाता है कभी नहीं आता, कोडिंग डिकोडिंग से हर बार एक आता है, शब्दों का तार्किक क्रम एक आता है, ब्लड रिलेशन एक हर बार आता है, दिशा दूरी से 1 और 2 हर बार आते हैं, आकृति पूर्ति से 1-2 क्वेश्चन आते हैं, आकृति गिनती से कभी आ जाता है और कभी नहीं आता। ऐसे ही पासा और घन का हिसाब है, कभी आ जाते हैं कभी नहीं, ठीक है। लेकिन जो आपका नॉन वर्बल पोर्शन होता है वहाँ से 4 नंबर का आता ही आता है रीजनिंग का। उसके बाद में अगर मैं मैथ्स के अंदर बात करूँ, परसेंटेज से 1 से 2 क्वेश्चन आएंगे, प्रॉफिट लॉस से 1 से 2 क्वेश्चन आएंगे, एवरेज से 2 से 3 क्वेश्चन आएंगे, सिंपल कंपाउंड इंटरेस्ट कभी कभी आ जाता है कभी कभी नहीं आता, ट्रिग्नोमेट्री ज़रूर आएगी 1 से 2 नंबर की सिंपल वाली, जियोमेट्री भी 1 से 2 नंबर की सिंपल वाली ज़रूर आएगी, एलसीएम एचसीएफ 1 नंबर का ज़रूर, रेशियो प्रोपोर्शन कभी आ जाता है कभी नहीं आता, 2D 3D आएगा, ठीक है, और टाइम स्पीड डिस्टेंस कभी आ जाता है क्वेश्चन कभी नहीं आता। ऐसे टाइम वर्क का है, कभी आ जाता है कभी नहीं आता, ठीक है। मतलब 3 से 5 क्वेश्चन आने हैं और यहाँ पे टॉपिक लिए हैं 11। इसका मतलब है इन 11 में से कोई से 3 से 4 टॉपिक से ही आएगा, लेकिन वो 3-4 टॉपिक कौन से होते हैं वो हमें नहीं पता, इसलिए हम सारे तैयार करेंगे। अब जीके के ऊपर आ जाते हैं। तो जीके और करंट अफेयर्स के लिए यहीं पे बच्चों को सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है, क्योंकि रीजनिंग और मैथ्स जो है इनका बस एक सिलेबस है, अगर आप उसे कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद आपको इनकी प्रैक्टिस करनी है। बात आती है जीके के अंदर कहाँ से पढ़े। तो जीके के अंदर आपको करंट अफेयर्स तो पढ़नी है लास्ट के 3-4 मंथ की। उनके अंदर क्या पढ़ना है, बुक एंड ऑथर जो भी नई नियुक्ति हुई है राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री की, जो इम्पोर्टेंट व्यक्तियों को पुरस्कार मिले हैं वो, और बाकी डिफेंस और स्पोर्ट्स की करंट अफेयर पढ़नी है। और विभिन्न सूचकांक मतलब किस इंडेक्स में भारत का कौन सा स्थान था, जैसे विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक होता है और मानव विकास सूचकांक होता है, ठीक है, बहुत सारे सूचकांक होते हैं, इंडेक्स होते हैं, उनके अंदर इंडिया का क्या रैंक है,
ज़्यादा नहीं करना, पिछले 3-4 महीने करना है, आप आसानी से कर पाओगे। अब जीके के टॉपिक्स की बात कर लेते हैं। तो जीके के टॉपिक्स जो हैं, पहले तो महत्वपूर्ण दिवस आपको याद करने हैं ज़रूर, फिर पॉलिटिकल साइंस के बेसिक क्वेश्चन। अब आप कहोगे बेसिक क्वेश्चन कैसे होते हैं, जैसे प्रधानमंत्री का कार्यकाल कितना होता है, राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है, लोकसभा में कितने सदस्य होते हैं, राज्यसभा में कितने होते हैं, प्रधानमंत्री को कौन हटा सकता है, गवर्नर को कौन हटा सकता है, गवर्नर को कौन नियुक्त करता है, मुख्यमंत्री को कौन नियुक्त करता है, ठीक है। तो ऐसे ऐसे ये जो बेसिक क्वेश्चन होते हैं ये आपके पॉलिटी से आते हैं। उसके बाद में आपको भारत और विश्व में प्रथम ये भी पढ़ना है, महिलाओं का भी, पुरुष का भी और अन्य अदर्स का भी, ठीक है। डैम्स एंड रिवर्स, जितने भी डैम्स और रिवर्स है वो पढ़ने हैं। कैपिटल करेंसी पढ़नी है, इंपॉर्टेंट। स्टेट सीएम गवर्नर पढ़ने हैं आपको, सभी राज्यों के नेशनल पार्क्स पढ़ लेने हैं। इंपॉर्टेंट बैटल्स जैसे पानीपत का युद्ध, तराइन का युद्ध, 1857 का युद्ध, प्लासी का युद्ध, जितनी भी क्रांति हुई हैं वो सारी क्रांति आसपास की, जैसे रूस की क्रांति, फ्रांस की क्रांति, ये सभी आपको पढ़ना है। उसके बाद में आपको फाउंडर पढ़ने हैं विभिन्न कंपनीज़ के, इंस्टीट्यूट के, जैसे कांग्रेस की स्थापना किसने करी थी, जितने भी ऐसे क्वेश्चन आते हैं वो सभी आपको पढ़ने हैं। और बेसिक जीके क्वेश्चन पढ़ने हैं। बेसिक जीके क्वेश्चन जो स्टैटिक जीके होती है, अगर आपने पहले कभी एग्ज़ाम दिया है तो आपको पता होगा स्टैटिक जीके के क्वेश्चन कौन से होते हैं, मतलब जो कभी चेंज नहीं होते, जो स्टैटिक ही रहते हैं। लेकिन जो पहली दफ़ा एग्ज़ाम देंगे उन्हें मैं बता दूं, मैंने अपने टेलीग्राम पर टॉप 1000 क्वेश्चंस की जीके की सीरीज की जो है PDF डाउनलोड करके भेज दी है, तो आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम पे जाके आपको सर्च करना है एयरफोर्स स्टडी, वहाँ पे लोगो लगा होगा बैक बेंचर्स का, उस ग्रुप को आपको ज्वाइन कर लेना है। 1200 मेंबर वहाँ पे ऑलरेडी हैं, ठीक है, तो आप भी जाके जुड़ सकते हैं। तो बेसिक जीके आपको वहाँ से करनी है। फिर विभिन्न हेडक्वार्टर्स आपको करने हैं, जैसे वायुसेना का हेडक्वार्टर, आर्मी का हेडक्वार्टर, और उसके बाद में वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर, जितने भी हेडक्वार्टर हैं इम्पोर्टेंट वो सब आपको पढ़ने हैं। और अपने डिफेंस सिस्टम के बारे में आपको सभी जानकारी होनी चाहिए, तो ये सब तो आपको पढ़ना है। उसके बाद में आपको क्या करना है, एक प्रैक्टिस सेट डेली सोल्व करना ही करना है, ठीक है। प्रैक्टिस सेट को आप डेली सोल्व करिए, और जितना भी जहाँ पे भी आपके नंबर कट रहे हैं वो आप जो है मार्क कीजिए, और उसके बाद में उस सब्जेक्ट को अच्छे से पढ़िए, उस टॉपिक को अच्छे से पढ़िए जहाँ पे आपके क्वेश्चन गलत हो रहे हैं। और हमेशा रेगुलर रहना है, ठीक है। ये नहीं कि आज पढ़ लिए फिर 2 दिन की छुट्टी, फिर 3 दिन पढ़ लिए फिर 4 दिन की छुट्टी, ऐसे अगर पढ़ोगे तो ऐसे जो है आपका सिलेक्शन नहीं होने वाला। उसके बाद में जो भी प्रैक्टिस सेट है उसको आपको कम टाइम में सोल्व करना है। जैसे अगर आपको एक्स ग्रुप के लिए 60 मिनट मिल रहे हैं तो आप 50 मिनट में सोल्व करने की कोशिश कीजिए। आपको वाई ग्रुप के लिए 45 मिनट मिल रहे हैं तो आप 35 से 40 मिनट के बीच में प्रैक्टिस सेट को सोल्व करने की कोशिश कीजिए, ताकि आप बाद में उसका एनालिसिस कर सकें। वो वहाँ पे आपको बहुत हेल्प करेगा जब आप ऑनलाइन एग्ज़ाम देंगे। और जो टाइम टेकिंग क्वेश्चन होते हैं उन्हें अवॉइड करिए शुरुआत में, अगर बाद में टाइम मिलता है तो देख लीजिएगा, ठीक है गाइस। तो ये सब मैं आपको बता चुका हूँ। अगर अभी भी आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगा। और बस अब चलते टाइम एक ही बात कहनी है, यू कैन नॉट अचीव सक्सेस इन वन डे बट वन डे विल डेफिनेटली। अगर आपको सक्सेस चाहिए तो एक दिन में आप सफल नहीं हो सकते, लेकिन यह तय है कि एक दिन आप ज़रूर सफल हो जाएंगे। हमेशा रेगुलर रहिए, जो भी पढ़ना है डेली का डेली पढ़ना है। लंबे गोल्स मत बनाइए, छोटे छोटे गोल्स बनाइए। अगर आपको नहीं लग रहा कि आप 20 दिन में कवर कर पाएंगे तो आप 40 दिन का टारगेट बना लीजिए, ठीक है। तो मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक। हाँ, आपका एक डाउट क्लियर कर दूँ मैं, काफ़ी सारे कैंडिडेट बोल रहे थे कि पेपर लॉकडाउन हटते ही हो जाएगा, तो मैं आपको बता दूँ लॉकडाउन हट ही कब रहा है। अगर लॉकडाउन अभी हटेगा 14 के बाद में 15 को, तो वो सिर्फ 2-3 दिन के लिए हटेगा, अगर हटा तो। वैसे मुझे लगता नहीं कि हटेगा, अगर हटा भी तो जनता कर्फ्यू की तरह होगा या फिर कुछ स्ट्रिक्ट पॉलिसी आएगी गवर्नमेंट की तरफ से। 2-3 दिन के लिए हटेगा अगर हटा, और फिर से लग जाएगा, और इस बार 30 दिन का मिनिमम लगेगा, ठीक है। तो काफ़ी टाइम है, आप अच्छे से तैयारी करते रहिए, ठीक है गाइस। सो नेक्स्ट वीडियो मिलता हूँ आपसे, तब तक के लिए जय हिंद। वीडियो को सभी के पास शेयर कर दीजिएगा, और जो भी आपका क्वेश्चन है आप कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा, मैं रिप्लाई करूँगा। एक्स ग्रुप की स्ट्रेटेजी होगी नेक्स्ट वाली, और वो भी बहुत जल्द लेकर मैं आपके सामने आऊँगा। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।